सो गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आगे एक और नई वीडियो साथ। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम इस टाइप का भाई बर्ड्स वाला फोटो एडिट करने वाले हैं, जो अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो। तो गाइस मैंने बहुत ही पहले एक चैनल अपने शॉर्ट वीडियो डाला था जिसमें भाई मैंने बर्ड वाला भाई जो भी फ़ोटो एडिट किया था। तो आप लोगों ने उस पर बहुत कमेंट किया भाई बर्ड वाला फ़ोटो एडिटिंग लाओ। तो गाइस बहुत समय के बाद हम ये फ़ोटो एडिटिंग ला चुके हैं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है और हमारे चैनल पर जितने लोग नए आए हैं उन लोग क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बिल को ऑल पे कर देना है, ताकि जो भी मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचता रहे और आप लोग ऐसे ऐसे फ़ोटो एडिट करते रहिए। तो गाइस मैंने इससे पहले एक और वीडियो डाला था जिस कुछ प्रॉब्लम की वजह से मुझे वो वीडियो डिलीट करना पड़ा है, तो उसके लिए आई एम सॉरी। और गाइस मैंने इस वीडियो में जितनी पीएनजी यूज़ की उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, तो आप जाकर सभी पीएनजी को डाउनलोड कर लीजिएगा। और गाइस इस वीडियो में मैं पूरा वॉइस ओवर नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यार बाहर बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ है, तो मैं साइड में आकर भाई इतना ही बोल पा रहा हूँ, वो भी मतलब बहुत है। ठीक है, तो आप क्या कीजिए, इस वीडियो को देखिए बैकग्राउंड म्यूजिक पे। तो गाइस बहुत जल्दी मिलेंगे, ठीक है, तो आप इंजॉय कीजिए बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ में।